Hello student of class 10th, once again we are here with a new chapter, Source of Energy. Before discussing this chapter, we will discuss about the term energy. Everyone knows that what is energy? Something which has capacity to do work, to perform work, it has energy. Such as we are using petrol, diesel to run our vehicle, it means it has energy. Different type of energies we are using in our daily life. So we will discuss about the energy in the coming topic and fuel. What is fuel? How do we select the fuel? What is good fuel? So while selecting the fuel, we have to question with ourselves that what type of fuel we are going to use, what is the quality of the fuel. So how it is available, it is expensive or it is cheap. So many questions we have to ask ourselves before selecting any fuel. Now the answer is, a good fuel is which has high calorific value, which produce less smoke, which produce less residue after burning. जलने के बाद जिसमें बहुत कम चीज़ें बचती हों बाद में, वो भी एक अच्छा फ्यूल है. जिसमें धुआं कम निकलता, वो भी एक अच्छा फ्यूल है. जिसकी कैलोरीफिक वैल्यू बहुत ज़्यादा हो, वो भी एक अच्छा फ्यूल है. वेरी इंपॉर्टेंट, ईजिली अवेलेबल, जो आसानी से मिल जाए, वो भी एक अच्छे फ्यूल की क्वालिटी होती है. एंड इनएक्सपेंसिव, जो बहुत सस्ता हो, ज़्यादा महंगा ना हो. इट इज़ ऑल्सो अ टाइप क्वालिटी ऑफ अ गुड फ्यूल. एंड ईजी टू स्टोर एंड ट्रांसपोर्ट, जिसको लाने ले जाने में आसानी होती हो और जिसको रखने में भी बहुत आसानी होती हो, वो एक अच्छा फ्यूल है. एज वी आर यूजिंग सिलेंडर एल पी जी इन आर होम टू कुक द फूड, इट इज़ वेरी ईजी टू स्टोर. इट टेक वेरी लेस एरिया इन आर हाउस, वेरी लेस स्पेस इन द किचन. एंड इट इज़ ईजली ट्रांसपोर्ट, वी कैन कैरी ऑन साइकिल, वी कैन कैरी ऑन मोटरसाइकिल. इट इज़ नॉट वेरी बल्की दैट वी हैव टू यूज ट्रॉली और ट्रक टू कैरी दिस. Otherwise, if you are using wood in place of LPG, earlier we are using wood, cow dung, cake to cook the fuel. Their calorific value is low, so large amount of fuel is required to cook the food. They produce more smoke, they produce more residue after burning. बहुत सारी राख बचती है उसमें. And it is not it is easily available, but it is not easy to store and transport. That's why now what fuel we are using, we are using LPG, liquid petroleum gas, or liquefied petroleum gas is the full form of LPG. We are using it to cook our food in our home, and earlier we are using wood. Now you can compare by your own that what is the benefit of using LPG and what is the disadvantage of using wood as a fuel to cook the food. Now if you use your NCERT book, read the activity 14.1 on the page number 242 and activity 14.2 of NCERT of page number 243. After reading this activity, there are so many things you will clear in your mind that what are the good quality of fuel and what is the use of fuel, such as to do any physical work, to do any for carrying out any physical work, we are using muscular energy. The energy we are using, muscular energy we are getting by eating food. From where the food are getting energy, they are preparing the food with the help of a process called photosynthesis. They are using sun energy, sunlight. We are using electrical energy to run various appliances, and chemical energy for cooking food or running vehicle. We are using all these type of energy, and all energy have some source. Now the chapter is itself is energy, source of energy. So we will learn different source of energy in this chapter. Now after discussing the good fuel and source of energy, we will now able to answer that what is a good source of energy, what is good fuel, and if you could use any source of energy for heating food, which one would you use and why. Now the next is renewable source of energy. The source of energy which do not deplete after using by the population
एंड मोस्ट मेनी ईयर्स दे आर कॉल्ड रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी वी आर गेटिंग ऑलवेज न्यू एंड इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी. द एग्जाम्पल्स ऑफ रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी आर जियो थर्मल एनर्जी, न्यूक्लियर एनर्जी. न्यूक्लियर एनर्जी वी आर यूजिंग बाई यूजिंग द न्यूक्लियर पावर प्लांट. सोलर एनर्जी, द एग्जाम्पल ऑफ सोलर एनर्जी वी आर यूजिंग नाउ डेज सोलर कुकर, सोलर पैनल, सोलर सेल, डिफरेंट सो मेनी अप्लायंसेज वी आर यूजिंग विद द हेल्प ऑफ सोलर एनर्जी. बायोमास, बायोगैस प्लांट. द वाटर वी आर यूजिंग एज अ सोर्स ऑफ एनर्जी इन हाइड्रो पावर प्लांट. विंड ऑल्सो वी आर यूजिंग द सोर्स ऑफ एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ विंड मिल टू प्रोड्यूस और टू जनरेट और टू स्टोर इलेक्ट्रिकल एनर्जी. दिस टाइप ऑफ सोर्स ऑफ एनर्जी दे आर रीन्यूएबल. वी आर यूजिंग इट डे बाई डे एंड ऑल्सो इट विल नॉट एग्जॉस्ट बाई यूजिंग इट. सो दिस इज कॉल्ड रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी. मीन्स इट कन्वर्ट, इट कैन बी यूज डेली विदाउट एनी ऑफ द थॉट दैट इट मे बी कंज्यूम वन डे. दिस इज ऑल्सो कॉल्ड नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी. द नेक्स्ट इज नॉन रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी. दे आर यूज्ड ट्रेडिशनली फ्रॉम मेनी ईयर्स एंड दे आर डिप्लीट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. मीन्स इस टाइप की एनर्जी को हम यूज़ कर रहे हैं, बहुत पुराने समय से यूज़ करते चले जा रहे हैं और इस तरीके से लगातार यूज़ करने के समय के साथ साथ ये कभी ऐसा समय आएगा कि ये ख़त्म हो जाएंगे एंड दे विल टेक अगेन लॉन्गर टाइम टू प्रोड्यूस अगेन. दैट्स वाई दे आर कॉल्ड नॉन रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी, ऑल्सो कॉल्ड कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी. एंड एग्जाम्पल्स आर फॉसिल फ्यूल, कोल, पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस. दीज आर द फ्यू एग्जाम्पल्स ऑफ कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी. सो कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी में फॉसिल फ्यूल आता है एंड दे आर नॉन रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी. डिसएडवांटेजेस ऑफ बर्निंग फॉसिल फ्यूल, दे कॉजेज एयर पोल्यूशन बाय बर्निंग कोल और पेट्रोलियम प्रोडक्ट. ऑक्साइड्स ऑफ कार्बन, नाइट्रोजन एंड सल्फर, दे आर रिलीज ऑन बर्निंग फॉसिल फ्यूल एंड आर एसिडिक ऑक्साइड एंड विद थंडर एंड रेन वाटर विद द हेल्प ऑफ दैट रेन वाटर व्हेन दे मिक्सेस दे फॉर्म एसिडिक और दे फॉर्म एसिड रेन विच इफेक्ट आर वाटर एंड सॉइल रिसोर्सेज. कार्बन के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, सल्फर के ऑक्साइड जब ये फॉसिल फ्यूल को बर्न करते हैं तो ये उनके ऑक्साइड जब हवा में मिलते हैं तो कभी जब बिजली कड़कती है बहुत सारी एनर्जी उसमें रिलीज होती है. उस दौरान जब ये बारिश के पानी के साथ मिलते हैं तो दे फॉर्म एसिड एंड दैट रेन इज़ कॉल्ड एसिड रेन. और जब ये हमारे सॉइल में, हमारे बिल्डिंग्स पर गिरते हैं तो उसको डैमेज करते हैं, उसको नुकसान पहुँचाते हैं. तो इस तरीके से ये एक तरीके के हार्मफुल इफ़ेक्ट हैं हमारे फॉसिल फ्यूल के यूज़ करने के. नाउ देर ऑल्सो कॉज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग ड्यू टू मोर कंसनट्रेशन ऑफ CO2 गैस इन एटमोसफियर. मोस्टली फॉसिल फ्यूल में कार्बन की मात्रा ज़्यादा होती है. जब कार्बन बर्न होता है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस के बनने से कंसनट्रेशन ऑफ CO2 डे बाई डे इंक्रीज हो रहा है एटमोसफियर में, जिससे कि सन से आने वाले हीट वापस एटमॉस्फेयर से रिलीज नहीं हो पाती, बाहर नहीं जा पाती और टेम्परेचर हल्का बढ़ता चला जा रहा है. एंड दिस इज़ द मेन कॉज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग. सो बर्निंग फॉसिल फ्यूल इज़ ऑल्सो द कॉज ऑफ पॉल्यूशन, ऑल्सो द कॉज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग. नाउ वी आर यूजिंग इलेक्ट्रिसिटी. इलेक्ट्रिसिटी इज ऑल्सो वी आर गेटिंग बाई बर्निंग द फॉसिल फ्यूल एज अ कोल. जब कोयले को बर्न करके स्टीम बनाते हैं, पानी को बॉयलर में गर्म करके स्टीम बनाते हैं, वो स्टीम जब टर्बाइन पे गिरती है तो टर्बाइन रोटेट होता है एंड वी आर गेटिंग इलेक्ट्रिकल एनर्जी. तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को बनाने के लिए भी हम फॉसिल फ्यूल इस्तेमाल कर रहे हैं. एंड इफ़ यू इमेजिन व्हाट विल बी द लाइफ, हाउ वुड आवर लाइफ चेंज इफ वी कुड नो लॉन्गर गेट इलेक्ट्रिक सप्लाई. नाउडेज सो मेनी अप्लायंसेज वी आर यूजिंग फॉर आवर कम्फर्ट इन आवर होम्स and they all are run with the help of electricity. So if electricity is not there, then what will be the life? You think on it and think that why we are using the fossil fuel burning. We are also getting the environment polluted, we are also getting the environment unbalanced. So we have to use in a very good way and we have to use in a very controlled